मैं सबको बोलना चाहूंगा, सभी बच्चों को, प्लीज हाथ जोड़ के विनती है, जंक फूड खाना छोड़ दो। बहुत अच्छा। ये चाउमीन, ये बर्गर, ये मोमो, ये जो आप खाते हो ना, सैंडविच और बाहर का खुले में खाते हो ना, जब भी आप हैरान हो जाओगे। इधर तो आप कलेक्टर बनोगे, उधर आपकी किडनी फेल होगी, इधर आप आईपीएस बनोगे, उधर आपके कोई लीवर प्रॉब्लम होगी, इधर आप कोई एग्जाम क्रैक करोगे कोई बैंक का या कोई और किसी चीज का, उधर आपको शुगर हो चुकी होगी, ब्लड प्रेशर हो चुका होगा। इतना ज्यादा इन जंक फूड में एमएसजी डलता है, इतना ज्यादा केमिकल होता है इसमें